Nightingale and the Rose by Oscar Wilde. Oscar Fringalo Frailty Wills Wilde, 1854 to 1900, is a God gifted poet, playwright, novelist, and a short story writer from Ireland. His stories are marked by sparkling wit, genuine humor, and an insight into human nature. You are acquainted with fairy tales. A fairy tale usually relates a fantasy in which often animals, birds, and even non living beings speak human voices and share human joys and sorrows. The story is within in the fairy tales tradition. So, ऑस्कर वाइल्ड कौन लिखती ना सी ए स्टोरीटा को एज अ फेरी टेल रिप्रेजेंट करछंती फेरी टेल्स रे जेंती इवन इफ गच्छ हो कि अदर नॉन लिविंग थिंग्स हुंतु से मान जेंती ह्यूमन फीलिंग्स को रिप्रेजेंट करती ह्यूमन भलिया कथा कहती ह्यूमन कर जॉय सरो फीलिंग्स एंड इमोशंस को एक्सप्रेस करथांती ए स्टोरी रे भी ठीक सेया हेची ओके In this story, a nightingale is so moved by the sympathy for a young student that she sacrifices her life to gift him a red rose. Have you ever seen a nightingale? The nightingale is a migratory bird seen in Britain from April to September. It is a small brown bird famous for its enchanting of sad song, a throw of the heart, and a voice of desire. तो ये कौन लिखाई ये स्टोरी रे गोटे नाइटेंगल अच्छी नाइटेंगल कौन करची ना गोटे सिंपथी ता भितर सो ए स्टोरी रे से नाइटेंगल टा सिंपथी एक्सप्रेस करची टुवर्ड्स द यंग स्टूडेंट एंड नाइटेंगल यूजुअली ब्रिटेन रे आमे पाइबा फ्रॉम अप्रैल टू सेप्टेम्बर मंथ देन नाइटेंगल्स आर ब्राउन इन कलर एंड दे एन्चेंट सैड सॉन्ग्स तो नाइटेंगल कौन एन्चेंट करे सैड सॉन्ग्स एन्चेंट करे. So the text. She said that she would dance with me if I brought her red rose, cried the young student. But in all my garden there is no red rose. तो से जो young student थिला से कहिले she said that she will dance with me माने आउ जणे गोटे झियो पिला कैरेक्टर एठी अछंती जिए यंग बॉय सहित डांस करिवार अछि आउ से झियोर कंडीशन थिला कि सी गोटे रेड रोज आनिकी देले माने यंग बॉयटा रेड रोज आनिकी देले से तांको सहित डांस करिवे. हर नेस्ट इन द ओक ट्री द नाइटेंगल हर्ड हिम एंड शी लुक्ड आउट थ्रू द लीव्स एंड वंडर्ड. तो से कौन गला नाइटेंगल कोट थिले नाइटेंगल गोटे नेस्ट करिकी निजर ओक ट्री ऊपर थिला आ सी झांकी की एंती लीव्स रु देखिला काकू यंग बॉय माने यंग स्टूडेंट को देखिला आ भाबिया पई लागिला. No red roses in my entire garden, he cried. तो एठी किए कहूँ no red roses in my entire garden. The young student said, no red roses in my entire garden, he cried, and his beautiful eyes filled with tears. Ah, happiness depends on such a little thing. I have read all the wise men's have written, and all the secrets of philosophy are mine. Yet for want of a red rose in my life made wretched. तो कौन से कहूले से यंग स्टूडेंट कौन कहूला ना मो पाखे रेड रोज ना मो पूरा गार्डन भितर कोठी भी हेले गोटे रेड रोज ना कौन हैप्पीनेस एति छोट जिनस उपर डिपेंड करे आउ मु बहुत सारा बुक्स पढ़ी बहुत सारा फिलोसफी जानी बट गोटे छोट रेड रोज पाई मु मिजरेबल हो गली. तो से यंग स्टूडेंट या भावुची. देन नेक्स्ट पैराग्राफ सेज Here is a true lover, said the nightingale. तो nightingale कौन कहला This is a true lover ताको लागिला. His hair is dark as the night and his lips are red as the rose of his desire. But passion has made his face like pale ivory and sorrow is upon his brows. तो nightingale कौन कहला That he is a true lover. The young student is a true lover. आउ ता हेयर का भलिया डार्क ना नाइट भलिया से छुआटार हेयर डार्क अच्छी आउ ता लिप्स इज कंपेयर्ड विथ द रेड रोज ऑफ द डिजायर्स ऑफ दैट बॉय एंड हिज पैशन माने से जो कांदुची ता मुहटा से आइवरी माने सफा माने व्हाइटिश पड़ जाइए ता मुहटा पूरा पेल व्हाइट पड़ जाइए आउ सरोज इज अपॉन हिज ब्रोज माने से
दुखी अच्छी बोली ता आईब्रोज रु जना पड़छ. Then the next paragraph says, the prince gives a ball tomorrow night, murmured the young student, and my love will be there. तो से कौन कहला ना प्रिंस बॉल माने एठी गोटे माने कौन फॉर्मल ओकेजन जोटी पीपल माने लोक माने जाइंकी नाचंती. ओके सो टुमोरो माने काली रात रे गोटे बॉल अच्छी जोटी लोक माने जाइंकी फॉर्मली नाचिबे आउ सेठी जहाँ से भल पाए सी भी थी. If I bring her a red rose, she will dance with me till dawn. If I bring her a red rose, I shall hold her in my arms and she will lean her head upon my shoulders and her hands will be clasped in mine. But there is no red rose in my garden, so I shall be lonely and she will pass me by. She will dance only with others and my heart will break. तो से यंग स्टूडेंटा कौन कहला सो यंग स्टूडेंट ये कौच कि जदि मु काली माने काली राति रे बॉल अच्छी जोठी समस्ते जाई डांस करेंगे मु जहाँ को भल पाऊँगी सी भी सेठी थिबो. एंड द यंग स्टूडेंट सेड तो से यंग स्टूडेंट कौन कहला कि जदि मु से झील रेड रोज नेबी ताहले ही जाइंकी से मो सहित मिसिकी डांस करिवो अदरवाइज से डांस करिवो एंड अन्य मानंग सहित डांस करिवो आ मु देखुथिबी आ मो हार्ट ब्रेक हिजबो. देन नाइट आफ्टर नाइट हैव आई संग ऑफ लव थॉट द नाइटिंगेल एंड व्हाट आई संग ऑफ ही सफर्स व्हाट इज जॉय टू मी टू हिम इज पेन. तो से नाइटिंगेल कौन भाविला मु जो राति राति बसिकी गीत गाए जो लव फेलियर गीत गाए तो से गीतटा जनक गोटे कष्ट मते हुए तो से जिनसटा मजा लगु थाए हेले आउ जनक से सेम जिनस गोटे पेन. तो से कौन भाविला श्योरली लव इज अ वंडरफुल थिंग. नाइटिंगेल भाविला लव बोधे गोटे बहुत भल कहला कि लव गोटे एमतिया जिनस कि इट इज मोर प्रीशियस देन एमराल्ड. सी प्रीशियस माने ग्रीन स्टोन एमराल्ड होची गोटे ग्रीन स्टोन जोटा कि बहुत प्रीशियस एंड डियरर than the fine opals. Opals means gemstones. Pearls and pomegranate cannot buy it. So मोती की pomegranate आपको किनी पारिबेनी. Nor it is for sale in the marketplace. So एटा गोटे marketplace रे बिक्री होथिबा जिंसो भी नुए. It may not be purchased from the merchant, nor can it be weighed out in exchange of gold. तो नाइटिंगेल कौन कहला लव विषय कि ये गोटे एम्ब्राल्ड भलिया ये डियरर देन ओपाल्स एंड आपको पर्ल्स और प्रोमोग्रेनेट दे कि भी किणी हेनी कि यहाँ मार्केट प्लेस रे भी बिक्री हुए देन यहाँ गोटे मर्चेंट की बणिक कतिर भी किणा जाई पारिबनी ना यहाँ सुना जगार माने वे कराई कि आनी हब. म्यूजिशियंस विल प्ले अपॉन देयर स्ट्रिंग्ड इंस्ट्रूमेंट्स said the young students, and my love will dance to the sound of the harp and the violins. She will dance so lightly that her feet will not touch the floor, and the courtiers in their gay dances will throng round her. But with me she will not dance, for I have no red rose to give her. And buried his face in his hands and wept. तो कौन हला सो यंग स्टूडेंट कौन कहला ना कालीर नाइट रे सी जितेबाला म्यूजिक जितेबाला बजेबे म्यूजिशियंस इंस्ट्रूमेंट स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट माने जंती वायोलिन है गिटार है जो स्ट्रिंग अटैच्ड होता से इंस्ट्रूमेंट जितेबाला बजेबे सी एते सुंदर भाव एत लाइटली डांस करिवो जंती ता गोड़ ग्राउंड को टच ही करूनी फ्लोर को टच ही करनी से एते सुंदर नाचिबो आउ ता साइड रे अन्य सब लोक माने भी नाचुथे. बट विथ मी शी विल नॉट डांस हेले से मो सहित नाचबनी बिकज मो पाखे रेड रोज नाही ताकू दबापाई कि. तो सी एतिकी कहीकि सी आंठेकी ग्रास को मुह करिकी हाथ उपर मुहटा रखिकी कांदियापाई लागिला. वाई इज ही वीपिंग आस्क द लिटिल ग्रीन लिजर्ड as he ran past him with his tail in the air. तो सी कौन कहला सी कहीं कांदुची यंग स्टूडेंटा कहीं कांदुची बेलिकी से जेतु ग्रास ऊपर कांदुला ग्रीन लिजर्ड सेठी थिला तो से ता नांज को टेकिकी ता आड़ को जीवा पई लागिला. Why
Why indeed, said a butterfly who was fluttering about after a sunbeam. जे sunbeam पछरे माने फ्लटर करिकी उड़ूला तो से बटरफ्लाई तक पचारा वाई इंडीड कहीं से कांदुची. ही इज वीपिंग फॉर अ रेड रोज सेड द नाइटेंगल. सीए गोटे रेड रोज पाई कि कांदुची. किए कहला नाइटेंगल रेड रोज. दे क्राइड हाउ वेरी रिडिकुलस. तो से बटरफ्लाई और लिजर्ड कौन कहले ओ माय गॉड केते हास्यजनक कथा सी गोटे रेड रोज पाई कांदुची. बट the nightingale understood the secret of students' sorrow and she sat silent in the oak tree and thought about the mystery of love. तो कौन है ना नाइटेंगल से ओक ट्री भितर बसिकी जानी पारुथिला स्टूडेंट रो सरो माने से कहीं दुखी अच्छी तो से ओक ट्री रे बसिकी मिस्ट्री ऑफ लव भाबुथिला. Unit 2. Nightingale was moved to pity by the young student's sorrow. She wished to find a red rose as a gift for him. So unit 2 रे कौन है ना नाइटेंगल कौन ताको दया आसिला. सी जो यंग स्टूडेंटा गार्डन रे बसी कांदुथिला ताको ता उपरे नाइटेंगल को दया आसिला आउ सी एज अ गिफ्ट रेड रोज खोजिया पे गला यंग स्टूडेंट पाई सो दैट ही कैन गिफ्ट हिज लव. Suddenly she spread her brown wings for flight and soared into the air. She passed through the grooves like a shadow, and like a shadow she sailed across the garden. In the center of the lawn was standing a beautiful rose tree, and when she saw it, she flew over to it and lit upon a spray. तो से कौन कला she flew means she spread her brown wings. तो सी जेहेतु ब्राउन कलर थिला ता विंग्स भी ब्राउन कलर थी से ब्राउन विंग्स को खेले देकी उड़ीगला कोठी सोड इनटू द स्काई. सोड माने बहुत डीप उड़ीगला. ओके एयर रे बहुत डीप उड़ीगला तापरे देन शी पास्ड द ग्रूव्स लाइक अ शैडो. सी एते जल्दी उड़ुथिला कि एज इफ गोटे शैडो पास करूची. देन शी क्रॉस द गार्डन. तापर मझी लॉन रे ताकू गोटे ब्यूटीफुल रोज ट्री देखागला. से रोज ट्री पाखक गला एंड शी आस्क्ड गिव मी अ रेड रोज. शी क्राइड एंड आई विल सिंग यू माय स्वीटेस्ट सॉन्ग. तो नाइटेंगल कौन कहला रोज ट्री को से कहला कि तू मते गोटे रेड रोज दे ता बदल रे मु मो स्वीटेस्ट सॉन्ग तोते सुनेबी. बट द ट्री शुक इट्स हेड. तो से ट्री मना करदेला मुंड हलेला. My roses are white, it answered, as white as the foam of sea and whiter than the snow upon the mountain. तो से रोज ट्रीटा कौन कहला ना मो रोजेस गुरा तो व्हाइट कलर एते व्हाइट जेंती गोटे सी रो फोम आ बहुत व्हाइट काठारू व्हाइट ना पीक ऑफ द माउंटेन रे जो स्नो थाए ताठारू भी व्हाइट मो रोजेस गुरा को. बट गो टू माय ब्रदर मो भाई पाखु जा who grows beneath the student's window. तो स्टूडेंट मान को विंडो तले मो भाई अच्छी से ग्रो करे तो ता पाखक जा एंड परहाप्स ही विल गिव यू व्हाट यू वांट. आउ सी तोते तू जा चाहूँ से तोते दे पारिबो. सो द नाइटेंगल फ्लू ओवर टू द रोज ट्री दैट वाज ग्रोइंग बीनीथ द स्टूडेंट्स विंडो. तो से रोज ट्री पाखक गला जोटा स्टूडेंट्स विंडो तले ग्रो करूथिला. मी अ रेड रोज शी क्राइड एंड आई विल सिंग माय स्वीटेस्ट सॉन्ग. सो नाइटेंगल से रेड रोज ट्री पाखक गला एंड कहला कि मते तमे गोटे रेड रोज दियो ता बदल रे मु निजर स्वीटेस्ट सॉन्ग तुमको सुनेबी. बट द ट्री शुक इट्स हेड. माय रोजेस आर रेड इट आंसर्ड. तो से कौन कहला मो रोज नाली एज रेड एज द फीट ऑफ अ डोव. डोव रो पाद भलिया नाली एंड रेडर than the great fans of corals that waves and waves in the ocean cavern. So सी कौन कहला कोरल्स जो गुरा ओशन कैवर्न रे थांती ता भलिया नाली. बट द विंटर चिल्ड माय वेन्स. मो वेन्स को विंटर फ्रीज कर देछि चिल कर देछि. हैव nipped my birds and the storm has broken branches and I shall have no roses at all this year. तो से रोज ट्री कौन कहला रेड रोज ट्री कहला कि मो वेन्स गुराक चिल हो जाइछंती फ्रोजन हो जाइछंती. फ्रॉस्ट नष्ट कर देछि मो बर्ड्स को आ मो ब्रांच को स्ट्रॉम भांगी देछि.
मु ए वर्ष जाक बिल्कुल रोज दे पारिबिनी। वन रेड रोज इज ऑल आई वांट क्राइड द नाइटांगल। तो से कौन कहला ओनली वन रेड रोज इज ऑल आई वांट, ओनली वन रेड रोज। इज देयर एनी वे बाय विच आई कैन गेट इट। तो किसी एमती बाट अच्छी जो थी मु रेड रोज पाई परिबी। देयर इज अ वे आंसर द ट्री। तो से ट्री कौन कहला हाँ गोटे बाट अच्छी। बट इट इज सो टेरिबल, सी किंतु बहुत भयंकर। दैट आई डेयर नॉट टेल इट टू यू। तो मु तोते केबे हेले भी जानी सुनी की भी कही परिबिनी तो सेही कामटा करिया पई। टेल इट टू मी सेड द नाइटांगल, आई एम नॉट अफ्रेड। तो से नाइटांगल कौन कहला मते कह मु जमारू डरिबिनी। इफ यू वांट अ रेड रोज said the tree, you must build it out of music by moonlight and stain it with your own heart's blood. You must sing to me with your breast against a thorn. All night long you must sing to me, and the thorn must pierce your heart, and your life blood must flow into my vein and become mine. तो ट्री जेतबेले कहिला नाइटांगल को तू सेते पर्यंत गीत गाइबू जेते पर्यंत तो प्राण न चली जाइछि। एंड केमिति गीत गाइबू ना तो ब्रेस्टा मो थॉर्न अगेंस्ट रे थिबो आउ ताकू प्रेस करबा सहित तू गीत गाई चलथिबू जेते पर्यंत तू न मरिछु। आफ्टर हियरिंग दिस डेथ इज अ ग्रेट प्राइस टू पे फॉर अ रेड रोज क्राइड द नाइटांगल। तो नाइटांगल एटा सुनी कौन कहला ना डेथ होची गोटे ग्रेट प्राइस, गोटे बहुत बड़ मूल्य हो जिवो गोटे रेड रोज पाई की। एंड लाइफ इज वेरी डियर टू ऑल। आउ लाइफ टा समस्त को भल लगे कि निज प्राण हरैया चाहती। येट लव इज बेटर देन लाइफ। तो से कौन कहला लव टा लाइफ ठारू बहुत बेटर नाइटांगल कहला। एंड व्हाट इज द हार्ट ऑफ अ बर्ड कंपेयर टू द हार्ट ऑफ अ मैन। सो से नाइटांगल कहला कि गोटे मैन रो हार्ट सहित गोटे माने नाइटांगल रो हार्ट केमती समान हो पार। गोटे बर्ड रो हार्ट बहुत छोट एज कंपेयर टू गोटे ह्यूमन हार्ट सहित। सो शी स्प्रेड हर ब्राउन विंग्स फॉर फ्लाइट एंड soared into the air. She swept over the garden like a shadow, and like a shadow she sailed into her trees. So से नाइटांगल कौन कला से नाइटांगल एतिकी कहिकी कि हाँ मु मो लाइफ दे पारिबी एतिकी कहिकी से पुणी थरे निज डेणा मेलेकी उड़ीकी स्काय रे पुणी निज घरे जोठी से ओक ट्रीटा थिला से गार्डन भितर पुणी जाइकी पहुँची गला। सो यूनिट 3 इन द नेक्स्ट वीडियो।